मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है। आपके पास कोई भी फ़ोन है और उसमें आवाज़ नहीं आ रहा है, जिससे कि आप यूट्यूब पर कोई भी वीडियो प्ले करते हैं जाके और उसमें आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, या फिर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पे कोई भी रील्स वीडियो प्ले करते हैं उसमें भी आपको साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, या फिर आप अपने फ़ोन के अंदर कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं उसमें आपको साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट कर सकते हैं। आपके पास कोई भी फ़ोन हो और आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं घर बैठे बिल्कुल फ्री में। ठीक है, तो चलिए बताते हैं वो सेटिंग। यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑल सबसे पहले क्या करना है, आप अपने फ़ोन का जो पावर बटन है उसे आपको दबाना है सबसे पहले, और आप अपने फ़ोन को सबसे पहले क्या करिए, रीस्टार्ट कीजिए। रीस्टार्ट करने से कोई भी डाटा डिलीट नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे आपका फ़ोन ऑटोमेटिक ऑन होगा, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आपको अपनी फ़ोन का जो नोटिफिकेशन पैनल है इस तरीके से आपको नीचे की तरफ करना है। यहाँ पे आपको देखना है कहीं आपने ब्लूटूथ चालू तो नहीं कर रखा है, तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ को बंद कर देना है। ठीक है, यहाँ पे आप देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब, अगर आपने इसे भी यहाँ चालू कर रखा है तो इसे भी आप बंद कर दीजिए। ठीक है, ये भी आपको चेकआउट कर लेना है। अब आपको नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में आप आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको सर्च करना है सॉफ्टवेयर अपडेट या फिर सिस्टम अपडेट। ठीक है, यहाँ पे आप सर्च कीजिए सॉफ्टवेयर अपडेट या फिर सिस्टम अपडेट, तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल से आपको देखना है आपके फ़ोन के अंदर कोई अपडेट तो नहीं आया है। अगर अपडेट शो हो रहा है तो आप अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। अगर अपडेट शो नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे आपको सर्च करना है फिर यहाँ पे रीसेट ऑल सेटिंग। ठीक है, इस तरीके से, या फिर बहुत से फ़ोनों में होता है रीसेट सिस्टम सेटिंग करके। ठीक है, तो वो आप यहाँ इस तरीके से सर्च कर लीजिए। उसके बाद सिंपल से रीसेट ऑल सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। रीसेट सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। आपका जो भी स्क्रीन पिन मांग रहा है तो आपको डाल देना है। उसके बाद आपको सिंपल से डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिंपल से इसे रीसेट कर देना है। जैसे आप यहाँ रीसेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे आप थोड़ा वेट करेंगे यहाँ पे आपकी जो सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी। ठीक है, रीसेट होने के बाद अब आपको देखना है आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हुई है कि नहीं हुई है। ठीक है, कोई से फ़ोन, बहुत सारे फ़ोन ऐसे होते हैं जो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाते हैं रीसेट करने से। ठीक है, सेटिंग को रीसेट करने से, और ऑटोमेटिक ऑन हो जाएंगे, तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो चलिए इसे हम ऑन हो जाने देते हैं। ऑन जब हो जाए उसके बाद आपको यहाँ नोटिफिकेशन पैनल को इस तरीके से करना है। कुछ चीज़ें ऑटोमेटिक हैं चालू हो जाती हैं, जैसे वाईफाई हो गया, ऑटो रोटेट हो गया, वाईफाई कॉलिंग हो गया, तो इन ऑप्शन को आपको बंद कर देना है। ठीक है, वॉलपेपर चेंज हो जाए तो फिर से आप वही लगा लीजिए जो लगाना चाहते थे, और आपका जो नेविगेशन बार वो भी चेंज हो जाता है वो भी सही कर लीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से अब आपको अपने यूट्यूब पे क्लिक करना है। जैसे आप यूट्यूब पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ कोई भी वीडियो प्ले करेंगे, जैसे कि यही मैं प्ले क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ आवाज़ आना स्टार्ट हो चुकी है। तो इसी तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। अगर देखो फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो प्रॉपर अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा है, तो आपको देखना है इस तरीके से, थोड़ा इसे फ़ोन को हिला देना है इस तरीके से। ठीक है, डस्ट वगैरह हो तो वो निकल आती है, नहीं तो आप इस तरीके से करेंगे आवाज़ को चालू करके यहाँ पे वीडियो चला के, तो यहाँ पे इस तरीके से करेंगे तो शायद है इस तरीके से आवाज़ आ जाए। अगर देखो फिर भी नहीं आ रही, जैसे फ़ोन में पानी चला गया है, कोई दिक्कत है, ठीक है, तो आपको शॉप पे दिखाना ही पड़ेगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।